एक शिकारी ने जंगल में गोली चलाकर एक मोरेनी बच्चे को घायल कर दिया और उसे पकड़ लेता है। रास्ते में बच्चा उसे देख लेता है। वह उसे पैसे देता है और मोर को ले जाता है। वह मोर को लेकर अस्पताल जाता है। वह इस बच्चे की देखभाल करता है, उसे खाना खिलाता है और जब वह ठीक हो जाता है तो वह उसे जंगल में छोड़ देता है और बच्चा बड़ा हो गया है। वह एक दिन बगीचे में काम कर रहा होता है। एक भालू उसके खेत पर हमला कर देता है और उसे नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है। अचानक आसमान से एक मोर प्रकट होता है और वह उस पर एक बड़ा पत्थर फेंकता है, जिससे भालू को चोट लगती है। मोर बच्चे को आसमान में ले जाता है